Hey guys, welcome back to the channel and remember this guy. अभी हमने कुछ दिनों पहले इसको पुंटो में से निकाला है just because इसका 5th चैनल जो कि सब ऊपर का चैनल है वो नहीं चल रहा। एंड इसको ओरिजिनली मैंने नैनो के लिए लिया था एंड ये नैनो के अंदर ही ख़राब हो गया था। इसका 5th चैनल बेसिकली चला गया था प्रोटेक्ट मोड में। देन फिर इसको रिपेयर करवाया तो उस बंदे से इसको ढंग से रिपेयर नहीं हुआ। सो वो 4 चैनल को तो चालू कर पाया बट 5th चैनल को जो भी करता था वो उसी टाइम उड़ जाता था वापस। तो फिर मैंने सोचा कि यार पुंटो में तो मैं सब ऊपर चला नहीं रहा, तो आई नीड अ 4 चैनल टू पावर 4 स्पीकर्स। सो मैंने इसको वहाँ पे डाल दिया, तब से उसी के अंदर है। एंड अब मैं इसको पुंटो में ही यूज़ करना चाहता था बट 5th चैनल नहीं है, तो इसलिए हमने अभी वो दूसरा अपना क्लास AB 5 चैनल्स में डाल दिया है। एंड दिस इज अ क्लास D। मैं अभी आपको डिफरेंस दिखाता हूँ कि इसके अंदर का जो बोर्ड है क्लास D का कैसा होता है, क्लास AB का कैसा होता है। सो मैं क्लास AB की तो आपको फोटो ही दिखाऊंगा एंड इसको मैं ऐसे दिखा देता हूँ। सो चलो इसको खोलते हैं एंड उसके बाद चलते हैं इसे ठीक कराने सोनू भैया के पास। लेट्स गो। Okay, so guys, ये है Soundmagic H500 from the inside. It got 3 coils and such big capacitors. So basically guys, ये है क्लास D एम्पलीफायर। मैं अभी आपको क्लास AB भी दिखाऊंगा जस्ट फॉर द रेफरेंस कि AB एंड क्लास D में डिफरेंस क्या होता है। बाकी एक्चुअली इसकी वर्किंग का तो मुझे कोई आइडिया नहीं है, बस इन सब पार्ट्स के बारे में मुझे ज़रूर है मालूम। इट लुक्स सो ब्यूटीफुल एंड इट्स अ 5 चैनल वन। सो 4 चैनल में तो हम अराउंड 80 to 90 वॉट्स RMS मिल जाता है एंड जो 5th चैनल है जो कि एक मोनो चैनल है उसके अंदर हमें मिलता है 300 वॉट्स गाइस, 300। सो ये बेसिकली यहाँ पे ये हैं चैनल्स जो कि सारा पावर जाती है हमारे किसी भी स्पीकर पे यहाँ से जाती है। जो दूसरी साइड जो कॉइल्स हैं वो बेसिकली लेता है ये DC से पावर, वो कन्वर्ट होकर यहाँ पे जाती है। इतना तो मुझे पता है लेकिन इसके आगे का क्या प्रोसेस है वो नहीं पता। सो मैं आपको क्लास AB एम्प दिखाता हूँ गाइस। ये है क्लास AB एम्पलीफायर। ये वाला एम्पलीफायर भी 5 चैनल है बट इसकी पावर रेटिंग वगैरह मुझे नहीं पता कितनी पावर रेटिंग है। एंड ये जो एम्पलीफायर मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ ये एक वीडियो मैंने काफ़ी टाइम पहले शूट किया था। इसका लिंक मैं ये आपको ऊपर दे रहा हूँ, इसके डिटेल में है वीडियो, वो ज़रूर देखना आप। एंड इसके अंदर आप नोटिस करोगे कॉल्स वगैरह भी कम है। सो ये बेसिकली डिफरेंस है, यहाँ पे मेन डिफरेंस है। जो अब लेके चलते हैं इसको सोनू भैया के पास रिपेयर करवाने। आई होप सो कि ये इस बार ही रिपेयर हो जाए बट सच्ची बात बताऊँ स्पॉइलर नहीं हुआ था। तो आपके लिए गिफ्ट लाया हूँ। क्यों? Even after almost a year guys, ये एम्प आज भी रिपेयर नहीं हुआ है। तो हुआ क्या है, जब मैं इसको दे के आया ना उनके के बाद, जैसे आप लोगों ने भी वीडियो के अंदर देखा ही है, तो उसके बाद उनसे रिपेयर नहीं हुआ। उन्होंने अपने नोन को भेजा, उससे भी नहीं हुआ, एक और को भेजा, उससे भी नहीं हुआ। तो इस लंबे प्रोसेस के अंदर एक्चुअली थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया एंड द एम्प इज स्टिल नॉट रिपेयर्ड। इसके सिर्फ 4 चैनल चलते हैं, बहुत बढ़िया चलते हैं, बट द 5th चैनल इज नॉट वर्किंग एट ऑल। पता नहीं क्या पंगा है यार। सो अब जैसे कि ये लॉकडाउन खुलेगा तो मैं इसे लेके जाऊँगा चांदनी चौक। वहाँ पे एक थोड़ा सा कंफर्म बंदा है कि जो क्लास D एम्पलीफायर्स को रिपेयर करता है। सो आई होप कि वहाँ पे जाके कुछ ना कुछ हो ही जाए। वहाँ पे यूजुअली काम हो जाता है क्योंकि वहाँ पे थोड़े धुरंधर टाइप लोग बैठे। और अदरवाइज गाइस एक ऑप्शन मुझे आप लोगों से भी चाहिए, अगर बाई चांस भगवान ना करे लॉकडाउन अभी तो वैसे तो एक्सटेंड हो चुका 3 मई तक एंड उसके बाद भी अगर थोड़ा और एक्सटेंड हो गया एंड उसके बाद अगर बाई चांस खुले और मैं चांदनी चौक जाऊँ एंड इसको कराने की कोशिश करूँ रिपेयर और ये ना हो, सो आई नीड अ सेकंड ऑप्शन एज वेल। सो गाइस वो सेकंड ऑप्शन आप मुझे कमेंट सेक्शन में दो कि न्यू दिल्ली के अंदर क्लास D एम्प को कौन रिपेयर कर सकता है। तो क्लास AB की टेंशन नहीं, क्लास AB सोनू भैया बड़े प्यार से विद इन हाफ एन आवर 1 घंटे में मुझे ठीक करके दे देते हैं। तो क्लास D की दिक्कत हो रही है असली। सो गाइस दैट्स अबाउट दिस वीडियो।
क्लास डी आई एम प्रिपेयर गॉन रॉन्ग। सो जैसे गाइस आपको कोई अगर मिलता है, आपको कुछ मालूम है, तो प्लीज़ डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन कि कहाँ से डेली में रिपेयर करवाना चाहिए इसको। एंड ठीक है, फिर हम मिलते हैं किसी और वीडियो में, मोस्ट प्रोबेबली ऑडियो रिलेटेड, क्योंकि आई नो यू गाइस आर मिसिंग ऑडियो रिलेटेड कंटेंट। सो अब थोड़ा सा मैंने वो सोचा कि वही किसी तरीके प्रेजेंट करूँ लॉकडाउन में। ये एक किस्सा था मेरा, तो मुझे लगा कि आप सबके साथ शेयर कर देना चाहिए। सो गाइस फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय, टेक केयर, सी हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ फन। घर से बाहर बिल्कुल मत निकलना, अब सख्ती बढ़ चुकी है, डंडे पड़ जाएंगे, मेरे दोस्त को पड़ गए हैं एक को। ठीक है गाइस, बाय।